विपुल जी आपके लिए बहुत प्यारा शायरी है, जरा ध्यान से सुनिएगा। घाव गहरा बहुत था पर दिखता नहीं था, कि घाव गहरा बहुत था पर दिखता नहीं था, दिल भी बहुत दुखता था पर कोई समझता नहीं था, पर कोई समझता नहीं था। बाद में सब कहते थे कि हमसे कहते थे, कि बाद में सब कहते तो थे कि हमसे कह सकते थे, पर जब कहना चाहा तो कोई सुनता नहीं था, कोई सुनता नहीं।